वैसे एवरीबडी कैन सिस्टम तो कैसे तो जैसे आप देख सकते हो आज मैं बहुत दिनों के बाद ये ब्लॉगिंग स्टार्ट तो आज हमारे इधर लग गई है बारिश बहुत ज़्यादा। जैसे आपको पता ही है कि लड़ाई स्टार्ट हो गई है, युद्ध स्टार्ट हो गया है। तो सोच सकते हैं 12 मिनट दिखाता हूँ कितनी बारिश लगी है हमारे इधर। देख सकते हो पूरा गिल्ला हो गया हमारा इधर का बरांडा। तो वैसे देख सकते हो अभी बारिश लगी है यहाँ पे, तो बारिश और ज़्यादा आ रही है अभी। तो गाइस जैसे आपको देख सकते हैं सुबह हो रही थी बहुत ज़्यादा बारिश। अब मैं जा रहा हूँ बाबा को लेके बैंक में। तो गाइस रात को हमारे इधर फायरिंग भी बहुत ज़्यादा हुई है, तो अभी बहुत ज़्यादा गोले मोले बचे हैं हमारे इधर रात को। तो अभी जा रहा हूँ मैं बाबा के साथ बैंक में। मैं इसमें को दिखाता हूँ बाबा कहाँ पे गया। तो गाइस स्कूटरी हमारी यहाँ पे रेडी है। बोल रही है माँ बाबा वाले कमरे में हमने कणक लगाई थी, तो इन्होंने आटी बेच दी है वो कणक। मेरा सच्चा आटी बेची थी कणक, कणक आटी बेची। तो गाइस से देख सकते हो वहाँ पे दो जने बैठे हैं। ये हमारा दक्ष से देख सकते हो। जब हमारी बब्बू पता नहीं क्या बोल रही है यहाँ पे, और पापा भी हो गए तैयार और टीवरू बोल रहा है मैंने भी जाना था, इसको लेके नहीं जाना हमने। तो ये देखो गाइस कणक रखी थी हमने बेचने के लिए, तो ये खुद ही दुकान पर बेच गए। ये देखो बस दुकानों पर कणक बेची आए। का सिर फाड़ना मैं यहाँ पे होने लगे हैं अभी तैयार। तो तैयार मोर होगी बाबा, तैयार हैं अभी हम बैंक में डांडी ब्रू। और मैं लेके आया हूँ अभी कुलचा, तो कुलचा खाता हूँ। तो फिर मैं जा रहा हूँ खेत में अभी। तो बाबे को बैंक से लेके आया पेंशन, तो बाबे की आई नहीं थी, तो 2000 रुपये निकाल लिया। तो और जैसे आप देख सकते हो हमारे इधर रात को बहुत ज़्यादा होती है फायरिंग, बहुत ज़्यादा फायरिंग होती है। तो ये बोले थे मैंने जाना था, इससे जाने नहीं दिया अभी चलने। तो वहाँ में लगी है फिल्म। तो बाबा हमारा को भेज दिया मैंने अभी घर पे। तो ईशान टीवी आ रही है। तो अभी जा रहे हैं हम सांजीवड़ बैंक में, फिर क्या बोला हम चढ़वाल भी जाएं। तो देखते हैं। चढ़वाल में पहुंच गया हूँ बैंक में। तो बैंक में होकर जहाँ पे आ गए हम स्कूटी लेके बिट्टू भैया की दुकान पे। तो वहाँ पे बैंक वाला काम हो गया सभी खत्म। तो इनके घर पे आया भी नहीं कोई, हो गया यहाँ पे। और मैं लेने आया हूँ अभी खेत में पराली। आज हम गए थे पहले छन्नी से होके गए, फिर चढ़वाल सांझी मोड़ से हम आ गए घर पे। तो और गाइस जैसे देख सकते हो अंधेरा होने में स्टार्ट हो गया, तो अभी भी फायरिंग होने स्टार्ट हो गई है हमारे इधर। तो देख सकते हो गोले मोले पड़ना स्टार्ट हो गया। तो बॉर्डर पे हो गई लड़ाई, और जितने हमारे इधर जो लोकल रहते हैं वो यहाँ पे है, और जो बाहर के बंदे आए हैं वो अभी जा रहे हैं देश अपने गाँव में। वो तो बच जाएंगे, हम तो गए जम्मू वाले। मैंने रख दी है, तो सड़ी वाली पराली मैंने वहाँ पे निकाल दी। जैसे ये भी थोड़ी थोड़ी सड़ गई है। वैसे रात को बारिश लगी थी। अब वो देखो गाइस कितना सारा पानी खेत में ही रह गया। तो अभी जा रहा हूँ वैसे मैं घर पे, तो पराली मुड़ी लेके। तो फिर मिलता हूँ आपको घर जाके। तो हेलो गाइस जैसे देख सकते हो अभी मैं जा रहा हूँ घर पे। तो घर पे जाके फिर मिलता हूँ आपसे। तो हेलो गाइस जैसे देख सकते हो मैं लेके आ गया हूँ अभी पराली। तो पराली मुड़ी रख दी है वैसे मैंने अंदर। तो बाहर देखो जनाबो, तो अंधेरा भी हो गया यहाँ पे। अभी पैर मुँह धो रहा हूँ। देखो जनाबो, तो उधर गाइस मुस्कान भी है, प्रतीक्षा भी है, जन्नत भी है। तो अभी मैं जा रहा हूँ टिवरू के घर में, देखते हैं टिवरू क्या कर रहा है। तो देख सकते हो जी अभी बैट बॉल खेल रहे हैं यहाँ पे। और उसके बाद टिवरू यहाँ पे शांत और गाइस जी हमारा जशु काका देख सकते। इसे लगी दी है ओ जा दी ओड़ा दसो ने भला ओ एड़ी है उदा नहीं पता लगेदा उन्हें है नी। यही यो ये देखो नहीं यही ज्यादा नहीं ओ ऊंचा बड़ा ना जेड़ा फटिया नहीं ओ दिखा पास जूम करिए अपने आईफोन से के है ए मतलब डरावना लगा मेरे साहब ना गोश्त पे एक अगे दा दिखा बंदी वाले जूम दो ज्यादा किथे आ देखो हुन आ खाया नहीं है ये मेरे पास नहीं यार लब्बा नहीं है बाय नहीं होना नहीं बाय फोन नहीं लब्बा खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय गया।